अदरक को मैंने छील कर बारीक पीस लिया है। इसमें थोड़ा मैंने देसी घी डाला, इसके बाद थोड़ा सा गुड़ का टुकड़ा डाला है। फिर तवे को गर्म करके इसके ऊपर मैंने इसे रख लिया। नीचे से गैस ऑन है, गैस चल रहा है और ये धीमी आंच पर पक कर तैयार हो जाएगा। दोस्तों, ये खांसी की बहुत ही अच्छी असरदार दवा है। आप इस दवा को बन जाने के बाद गुनगुना गुनगुना सुबह 1 चम्मच शाम को खाइए। खांसी आपकी ठीक हो जाएगी, बहुत स्वादिष्ट लगता है।